हेलो एंड वेलकम एवरीवन। एंड आज की ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है कि आज की इस वीडियो के अंदर हम 2023 में वायरल होने वाली रिंग ट्यून्स के बारे में बात करेंगे। ऐसा हो सकता है कि इनमें से कोई रिंग ट्यून आपने पहले जरूर सुनी हो, मगर मैं इस बात की गारंटी देता हूं कि आज इस वीडियो के अंदर मोस्ट ऑफ द रिंग ट्यून नहीं होने वाली हैं। एंड मैं आपको इनके ओरिजिनल सॉन्ग्स के बारे में भी डिटेल देने वाला हूं। आगे बढ़ने से पहले हमारी मेहनत के लिए हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। नाउ लेट्स बिगिन। नंबर 10 इंता hayati। ये म्यूजिक रियल में आज से 4 साल पुराना है और इस म्यूजिक ने आज तक टोटल 2 बिलियन से ज्यादा व्यूज हासिल किए हैं। बट शॉकिंग बात तो ये है कि ये म्यूजिक आजकल रिंग ट्यून पर काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है। नंबर 9 सेंट GHN। ये म्यूजिक YouTube पर पॉपुलर है। इस म्यूजिक ने 3 सालों में 283 मिलियन व्यूज गेन किए हैं। बट ये म्यूजिक ओरिजिनल की बजाय YouTube शॉर्ट्स पर काफी ज्यादा पॉपुलर हुआ है। नंबर 8 Nightcore कैन यू फील माई हार्ट। इस म्यूजिक को आपने कहीं ना कहीं तो जरूर सुना होगा और ये म्यूजिक मीम्स वाली वीडियोस पर काफी ज्यादा वायरल हो रहा है और काफी बार यूज भी हुआ है। इस ब्राजीलियन म्यूजिक को 9 महीने पहले अपलोड किया गया। इस म्यूजिक ने टोटल 1,87,000 व्यूज गेन किए। नंबर 7 बाबेल। ये म्यूजिक टिकटॉक पर काफी ज्यादा वायरल हुआ और इसी के चलते लोगों ने फिर इस म्यूजिक को अपनी रिंग ट्यून्स पर सेट करना शुरू कर दिया। इस म्यूजिक को अपलोड हुए 3 साल हो चुके हैं और इस म्यूजिक ने टोटल 98 मिलियन व्यूज गेन किए हैं। नंबर 6 कोसंद्रा। ऐसे इस म्यूजिक के बारे में मुझे कुछ बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये म्यूजिक इंडिया और पाकिस्तान के अंदर पॉपुलर म्यूजिक रहा है और 3 सालों में इस म्यूजिक ने टोटल 65 मिलियन व्यूज भी गेन किए हैं। नंबर 5 twilight। गाइस मुझे सच बताना कि किस ने इस म्यूजिक को सुना है और इसके नाम के बारे में पता नहीं। बाय द वे 1 साल पहले अपलोड हुए इस म्यूजिक ने टोटल 8.4 मिलियन व्यूज गेन किए हैं और ये म्यूजिक मेरा पर्सनल फेवरेट म्यूजिक भी है। नंबर 4 हे मामा। गाइस ये म्यूजिक एक मोस्ट पॉपुलर एटीट्यूड म्यूजिक है। 2019 में अपलोड हुए इस म्यूजिक ने मिलियंस के अंदर व्यूज गेन किए हैं और ये म्यूजिक रिंग ट्यून्स पे काफी ज्यादा पॉपुलर भी रहा है। नंबर 3 गैंगस्टा। गाइस आपको ये गैंगस्टर म्यूजिक के बारे में पता नहीं होगा कि इसे कब अपलोड किया गया क्योंकि ये म्यूजिक 2023 के अंदर काफी ज्यादा पॉपुलर हुआ और इस म्यूजिक ने आज से 7 साल पहले अपलोड होकर टोटल 400 मिलियन व्यूज गेन किए हैं। नंबर 2 मर्डर इन माई माइंड। वैसे मैं पक्का तो नहीं कह सकता मगर मुझे लगता है कि ये म्यूजिक एक ब्राजीलियन म्यूजिक है क्योंकि ब्राजील ऐसे म्यूजिक बनाने में माहिर है और ये म्यूजिक आजकल ट्रेंडिंग पर चल रहा है और इस म्यूजिक ने 1 साल पहले अपलोड होकर टोटल 35 मिलियन व्यूज गेन किए हैं। नंबर 1 रिदिन क्लीन। हमारी इस लिस्ट के अंदर ये म्यूजिक टॉप पर इसलिए है क्योंकि ये म्यूजिक अब तक का सबसे पॉपुलर म्यूजिक है एंड इस म्यूजिक को ढूंढने की बहुत से लोगों ने कोशिश किया मगर उनको ये म्यूजिक नहीं मिला। इस म्यूजिक ने 1 साल के अंदर मिलियंस में व्यूज गेन किए हैं। एंड गाइस एक आखिरी बात कि मैं अगली वीडियो एनिमे वायरल म्यूजिक के बारे में लेकर आने वाला हूँ और अगर तुम इस वीडियो को मिस नहीं करना चाहते तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।